कोई लाइट नहीं ना। अंदर का मामला सारा ओके आपका। बोनट भी खोल देता हूँ क्योंकि जो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम हो रहा है ना, सुबह सुबह मॉर्निंग में एक तो लॉन्ग सेल्फ है, हाँ। लंबा सेल्फ लेता है ना लॉन्ग, हाँ। और इंजन से ऐसा नॉइज आता है ना, कर है ना, हाँ। तो बोनट भी खोल लेता हूँ ताकि नॉइज भी कैप्चर हो जाए। अच्छा, तो इसके पहले आप मुझे एक बार बताए थे कि इंजेक्टर का कुछ आपने काम कराया था कभी बीच में? वो तो बहुत पहले, तो भी लगभग 3-4 साल। अच्छा, 3-4 साल पहले की बात है, हाँ। तो उस समय शायद आपने बोला था सर्विसिंग किया था चारों इंजेक्टर को। हाँ, एक का तो एक बदली किया था, हाँ। और बाकी 3 अच्छा, उसी तरीके। चलिए एक बार सेल मार के बदलिए। वो तो तुम्हारा कंपनी से ही किया था। कंपनी जनरली करते नहीं है, नहीं करते, पर उस टाइम पे किया था। 3 सर्विस और 1 इंजेक्टर बदला था, हाँ। तो सेल मारता हूँ, लंबा सेल आ रहा है पता चल जाएगा। वो तो मैं बोला ना डीजल भरवाना है, तो अभी शाम को जो हुआ, कल जब गाड़ी पास कर रहा था तभी हुआ, जब पहुंच गए थे सोसाइटी में तब। ये गाड़ी है सर नॉकिंग कर रहा है, नॉकिंग। तो अच्छा, ये जो है सुबह सुबह ही लंबा सेल्फ है। अब इसके बाद अगर मैंने बंद किया तो तुरंत चल जाएगी, तो मार के देख लेता है। तुरंत मतलब मैंने तो इमीडिएटली तो नहीं किया, तो चलाने के बाद एक बार तुरंत भी एक बार देख लेता हूँ। पहला सेल्फ लॉन्ग है, इसके बाद फटाफट है, और एक नॉइज में मिस फायर है, मतलब ये वाला ऐसे चक्कर छोटी की तरह है। चलिए, कभी तुम्हारा ये भी डीजल का स्मोक भी आ रहा था उस दिन जब वो। हाँ, वो बराबर जल नहीं रहा ना, तो कच्चा धुआं जो है, हाँ, वो डीजल का अनबर्न गैसेज का इसमें स्मोक आ रहा है। हाँ, ठीक है, इसमें गाड़ी में जी बोलिए ना, ऐसे बोलिए ना। आदमी है। ओह, काम करते हैं, इसको निकाल करके थोड़ा प्यार से हटा देते हैं क्योंकि पुरानी गाड़ी है, पाइप निकालने में गड़बड़ हो सकता है। हाँ, वेरी गुड, वेरी नाइस। थोड़ा सा प्यार से इसको, वेरी गुड, बस है ना। लीजिए आप ये बोल्ट को यही रखते हैं, है ना, और प्यार से सॉकेट को निकाल लेता हूँ, बस, वेरी गुड। एंड गिव मी अ सॉकेट, और 7 नंबर का पहले लगा के चेक करता हूँ, बस ठीक है। की रिपोर्ट है। अच्छा, स्मोक भी आ रहा है अंदर से, धुआं निकल रहा है। आई थिंक कुछ ना कुछ तो इशू है ना। पकड़िए जरा प्लीज। अच्छा, ठीक है, हाँ वो निकल, ये आप प्लीज यहाँ ध्यान दें, है ना। अरे एक मिनट, निकले क्या दिखाइए प्लीज, ये संभालना प्लीज। वेरी गुड, नाइस जॉब। जो देखो इसके अंदर भी है ना कार्बन बना हुआ सारा, इसको भी क्लीन करेंगे थोड़ा सा। और अभी इसके अंदर धुआं, स्मोक आ रहा था कहीं से, तो स्मोक के लिए मेरे को जरा ब्लीच होल को तो ढूंढ के निकालेंगे बंजी जी, आप निश्चिंत रहें।
कड़का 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 कड़कड़ कर रहा है साला। कैसे कर रहा था? कड़कड़ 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 कर रहा है। ऐसा? अच्छा, अर्ली मॉर्निंग में ज्यादा कड़का खड़ा रहा है और लॉन्ग सेव ले रहा है। हाँ और एक बार स्टार्ट हो गए, कुछ किलोमीटर चल गई ना, हाँ तो थोड़ा सा अच्छा हो जा रहा है। हाँ। देखते हैं क्या हुआ है। पहले इसको स्कैनिंग तो कर लिया। तो स्कैनर तो भाई साहब इसमें जो है वोल्टेज कम बता रहा है, जबकि वो बैटरी का वोल्टेज बराबर दिख रहा है मल्टीमीटर से। तो पहले हम लोग एक कैप को निकाल लेते हैं ना आराम से। बड़ा ही भद्दा सा कैप दिया है। नेक्स्ट टेबल कैप है बंजी, निकल जा बेटा। हाँ, वेरी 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 गुड, वेरी गुड। अच्छा, ये तो सीधे है। कुछ तो लीकेज है ना। अच्छा, ये काका कड़कड़ कर रहा था जो बंजी, दिखा, अरे दिखा, यहीं से कुछ तो सीन हुआ है। देखो ऑयल भी लीक हो रहा है क्या? अरे बाप रे, इंजेक्टर पिघल गया क्या, है ना? उंगली लगाइए नीचे, उसके नीचे। हाँ क्या है? अरे इंजेक्टर पूरा मेल्ट हुआ यार, प्लास्टिक प्लास्टिक। एयर मास सेंसर लगा दिया है। ये वाला सेंसर मैंने डायरेक्ट बोल्ट से खोल दिया। अब मेरे को स्टार्ट करके चेक करना, यहाँ से कहीं से स्मोक आ रहा है और 4 नंबर का इंजेक्टर यहाँ से मेल्ट हुआ दिख रहा है मुझे, ब्लैक ब्लैक मेल्ट हुआ अंदर। ध्यान से देखेंगे तो यहाँ मेल्ट हुआ है, वो भी निकाल कर दिखा दूंगा। और यहाँ से धुआं आ रहा था, तो मैंने एयर फिल्टर खोल दिया है और छोटा वाला वो कवर भी खोल दिया है। अब एक बार गाड़ी को चालू करते हैं। अगर एयर मास सेंसर एयर फिल्टर से नहीं निकाल के लगाता था ना, तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती थी, तो इसलिए लगा दिया। ओके। अब इसको बैटरी को वायर को लगाता हूँ और एक बार जो है ना गाड़ी को चालू करते हैं और देखते हैं कि ये धुआं कहाँ से लीक हो रहा है। उसके बाद जो है स्कैनर को कनेक्ट करेंगे, क्योंकि पहले तो स्कैनर कनेक्ट नहीं हो रहा था, बैटरी वोल्टेज लो दिखा रहा था, लेकिन बैटरी चार्ज है। मल्टीमीटर से चेक कर लिया, 12 और 40 वोल्टेज दिखा रहा है। तो अब चेक करते हैं अंदर चल के। पहले सारा सामान रख देता हूँ नीचे और उसके बाद अब स्टार्ट करता हूँ। अच्छा, स्मोक कहाँ से आएगा प्लीज़ जरा चेक करें आप। हाँ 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 हाँ, वहीं से इंजेक्टर के वहाँ से 4 नंबर का इंजेक्टर अंदर से लीक हो रहा है। देखो, इसका मतलब होता है कंप्रेसर लीक हो रहा है। 4 नंबर इंजेक्टर से कंप्रेसर लीक हो रहा है। हाँ इसके लिए गाड़ी मिस फायर कर रही है, स्टार्टिंग की प्रॉब्लम दे रही है। हाँ। और वो जला हुआ भी दिख रहा है। तो 4 नंबर इंजेक्टर को हम निकालेंगे और निकाल के देखते हैं क्या इशू है। लेकिन देखो, ये जो इंजेक्टर जला हुआ है, वो प्लास्टिक, जो इंजेक्टर का जला हुआ प्लास्टिक है। ये देखो, ये इंजेक्टर का जला हुआ प्लास्टिक। अब इंजेक्टर दिखाता हूँ, जस्ट वेट। कंप्रेसर लीक हो रहा है, सक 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 आवाज आ रहा है। ये वॉशर अंदर रह गया, वॉशर को पहले निकालते हैं, है ना। ओके, रिपोर्ट है। तो इतना कार्बन मिट्टी, ये सिर्फ जो इंजेक्टर का वॉशर है ना, इस वॉशर की वजह से कंप्रेसर लीक हो चुका था। देख रहे हैं, इस वॉशर की वजह से कंप्रेसर पूरा लीक हो चुका था। देखिए, यहाँ से घस चुका है, देखिएगा ना, ये पोर्शन पूरा कट चुका है। और ये इंजेक्टर में ऐसा लगता है, देखें, ऐसा लगता है। तो यहाँ इस क्या हुआ था ना कि ये इंजेक्टर का ये वॉशर कटने से कंप्रेसर लीक हो गया था। और कंप्रेसर लीकेज होने की वजह से ना यहाँ से सक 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 पूरा कंप्रेसर लीक हो रहा था।
तो इंजेक्टर की हालत तो आप लोग देख ही सकते हैं कि पूरा इसको क्लीन करूँगा। सिर्फ ये वॉशर ला के लगाने वाला हूँ, और जहाँ तक उम्मीद है कि इस वॉशर, सिर्फ ये वॉशर लगभग 10-20 रुपये का वॉशर होगा, सिर्फ ये वॉशर लगाऊंगा। और इस वॉशर लगाने से जहाँ तक उम्मीद है कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं होता तब जाकर के इंजेक्टर को मैं टेस्ट कराऊंगा, लेकिन मुझे उम्मीद है इससे सॉल्व हो जाएगा ये प्रॉब्लम। इंजेक्टर का वॉशर मैं ला चुका हूँ नया, पुराना वाला ये है, इसी की वजह से सारा प्रॉब्लम था। अब मैं इंजेक्टर को साफ़ करूँगा और जहाँ इंजेक्टर बैठता है वो एरिया साफ़ करूँगा, और फिर देखते हैं क्या होता है। अब इसको लगा के डीजल थोड़ा सा, अब मैं कर लूँगा ये एरिया साफ़ जहाँ पे इंजेक्टर लगता है, अच्छे से एकदम नेक्स्ट लेवल की क्लीनिंग हो जाएगी। उसके बाद मेरे को सेल्फ मार के थोड़ा सा कचड़ा वचड़ा निकाल करके और फिर इसको इंजेक्टर को लगाता हूँ इसके अंदर, फिर देखते हैं क्या होता है। इंजन पूरा एकदम 0-0 की सफाई हो रही है इससे। अब साला इसका बाप भी लीकेज नहीं हो पाएगा, ये तो इंजेक्टर है। पूरा का पूरा एकदम सफाई करके इसको साले को दौड़ा दूंगा रोड पे। ये हो रहा है इंजेक्टर का मसाज ग्रीस से। हो गया मसाज, इधर थोड़ा सा लगा दिया ग्रीस ताकि वॉशर जो है नया वाला गिरे ना। तो इसको लगा देंगे प्यार से, बस अब जा रही है अपने अड्डे पे, है। बात देख रहे फ्री कितना है। आप रुक जाओ, कहाँ गए भाई साहब, तो नेक्स्ट लेवल की क्लीनिंग चाहिए। रेडी वाला लगाने दे, रुक जा बाबू, सेल्फ मार भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, बस एक में आ गया, रुक जा रुक जा। अभिमन्यु अभी तू रुक जा जरा 2 मिनट, जरा पहले पाइप को लगाने दे मेरे को। हेलो, हाँ बोलिए। हाँ गैरेज पे आ। चल भाई चल, एक में बाकी है, चल मार मार, एक में बाकी है, बस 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 बस। चला रुक जा, अभी सेल्फ बनवाना, पहले वाट टाइट करने दे। चल जरा थोड़ा दिखा तो, जरा झलक, जरा झलक दिखा, प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए। मार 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 बेटा, सेल्फ मार। अरे ले, एक ही शॉट में बोला था ना गाड़ी चालू होनी चाहिए। देख, सिर्फ एक वॉशर का इशू था, अब प्रॉब्लम सॉल्व। इंजेक्टर बदलने पड़ जाते हैं इसके चक्कर में। 20-25 रुपए के वॉशर के लिए 25 से 30 हज़ार का बिल बन जाता है। इंजेक्टर खराब हो जाता है, सिर्फ ये वॉशर खराब। अब देखिए आपके सामने गाड़ी सही है और यहीं से धुआं फेंक रहा था, सिर्फ एक वॉशर की चक्कर में। आखिरी बार कल हमने गाड़ी को सेल्फ मारा था और सुबह का ये पहला सेल्फ हम मारने जा रहे हैं। अब हम इसको देखेंगे कि हमारा जो इशू था सुबह का स्टार्टिंग इशू, वो सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। आइए, इंजन दिखा दीजिए।
एक बार वापस से प्लीज दिखाएं इंजन को। हाँ अब हम सेल्फ वापस से मारते ही कर